and international courier service. अपने आप से कुछ इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लगता है. हाउ यू थॉट दैट नेम शादी अभी बाकी है. या मेरे भी बाकी है ना. सो इट्स अ रियल टॉपिक. शादी अभी बाकी है, एक्चुअल में बाकी है शादी. एंड यू नो दिस फिल्म इज गेटिंग रिलीज्ड ऑन 17th नवंबर. दिस कमिंग 17th नवंबर दिस फिल्म इज गेटिंग रिलीज्ड एंड इन एसोसिएशन विद एपकॉम. एक्सक्यूज मी एक्सक्यूज मी. यस मेरी भी शादी बाकी है. दैट्स ट्रू. सो और भी बहुत सारे लोग हैं जिनके अभी शादी बाकी है और मुझे लगता है कि इस फिल्म को देखने के बाद शादी पूरी हो सकती है. एंड वी हैव यू नो सो मेनी लाइक व्यूज एंड रिव्यूज यू नो व्हिच विल टेक आफ्टर दिस यू नो रिलीज. एंड दिस फिल्म इज गोइंग टू बी रिलीज्ड ऑन 17th नवंबर राइट इन एसोसिएशन विद एपकॉम एंड पेक्स एलएलपी. सो या एंड द फिल्म म्यूजिक इज बीइंग डिस्ट्रीब्यूटेड बाय जी स्पेशल. So I would like to call Vijay Kakriwal and Sharmeen, Lokesh Garg, Our film is being distributed in association with Apex. So the team of Apex has specially come from Jaipur, and so I would like to call them here. And I will honor Prem Chopra ji, who is the legendary star of Bollywood, and we thank him to be part of our film. And look forward to you all liking the film. So ladies and gentlemen, before you... So friends, it's a lot. We have the one and only, the legendary of our Bollywood industry, and also I just told you, Mahanayak or icon of our generation. So sir, what do you say to our generation? Kuch few words from your mouth. It's quite a tragedy with me. Nowadays, people like my friend, they think their father was my fan. So I am forced to play the roles of fathers and grandfathers nowadays. So I would like to play different characters, but I am playing different characters also. But this film has been made with great amount of passion, very hard work, and I would give 100% to Mansi because she has been solely responsible for making this film. It is with all the difficulties he did it so well, and she completed the film. Mansi, come in. Please come here. And you must give her a big hand because it has hard work, it's total devotion and dedication to the film that she's been able to make it and complete it and going to release it. I'm very glad for her. It's very difficult to make a film like this and also be able to release it. But she has done a good job, and as an actress, she's an actress, producer, as well as director, and so many other things combined into her, and editor also. So I wish her all the best, and this picture, and we need your cooperation, all the press people, to publicize this film in a very positive manner, so that her hard work should not go waste. Thank you so much. Thank you. All the best. God bless. Sir, I would like to ask you, you are already a legend and you have done so many films in our industry. So, what sets aside Shaadi Abhi Ab Baaki Hai from the rest films? It's a different concept of cinema. Nowadays, the people are accepting different cinema. It is definitely the picture should be accepted by people because it's very interesting. And if this picture succeeds, it will be able to create a trend by itself for many other people to follow. That's great, but with you, I would like to call other stars of this, star cast of this movie. Let me call, we have Mansi Bhavan here already. Amit Bhaskar, the hero of the film. Okay, that's great. Sonika Chopra ji. Her short film was nominated for Oscar. Give a huge round of applause. तालियां बजती रहनी चाहिए दोस्तों. दिस इज आवर फैमिली. एक्चुअली दिस इज आवर योर फैमिली. नेक्स्ट वी हैव द चार्मिंग शिरीन परवीन. जोरदार तालियों के साथ दोस्तों.
We have handsome Ravi Gosain. Next we have Shakespeare. And Bobby Kumar. Shakespeare. William Shakespeare said, What's in a name? This world is a stage and we all are performers. That's great. So you can see we have a wonderful family. Now, Zora, हम लोग सामने से एक साथ देखना चाहते हैं कि how the cast is looking, my God. Can you see, guys? एक बार जोरदार इनकी मेहनत के लिए तालियां हो जाए. इतनी हार्ड वर्क इन लोगों ने करा है शादी भी बाकी के लिए. That's great. So I would like to ask from the cast, like, you know, you did the shooting for the film. So that's great. So how was the that period, you know, when you were shooting? How was it? It was difficult. Have you enjoyed that, you know, shooting of the film? Very enjoyable. Who wants to say? Especially when you see Mr. Chopra, legendary star with you, you get this inspiration to do better. Okay. And watching him and Mansi, of course, she did her best. She's a friend, but I saw a different, you know, like a different Mansi. Full of ambition, full of talent, creative, and a very good host, Nipesh especially, because when we shot, I was starting a diet, so they gave me all the kind of food I wanted. You know, they made us feel very comfortable. So as actors, it's very helpful. Your best talent comes out when you feel very comfortable. And of course, the legendary Mr. Chopra makes us, you know, Prem Chopra. So much respect we have for Mr. Prem Chopra. I'm saying Mr. Chopra. I just can't say Prem because we love Mr. Prem Chopra. Always. That's great. So now tell me, are you excited for the, you know, this film release? Yeah, of course, why not? Yes, ma'am. Oh yeah, I'm super excited. And now I'd like to call upon, like, the music team, the singers, because we are here for the music launch. And thanks to because of Premji and the support that I'm able to complete the film. We have to open now. We have to open the music box because of. Yeah, yeah, so let me call the first music director, Sanjeev Darshanji. If you are here, come and join us. Shekhar. Let me call on stage. We have singers here, Krishna, Viola. If you are here. Please come on the stage. Sohan Chakravarti. Kalpana ji. Wait. What do you want to say to our audience? जोरदार तालियों के साथ इसका ओपनिंग होना चाहिए. आई वांट ह्यूज अप्लॉज व्हेन यू डू द ओपनिंग ऑफ दिस बॉक्स. शादी अभी बाकी है. Mohan ji, come. The distributing film is being distributed by Revello. And Madhu is here. Madhu is the singer of the film. Mohan ji, come. Where is Mr. Pankaj? Pankaj Jain. महेश चतुर्वेदी जोरदार क्लैपिंग. Give a huge round of applause. We are doing the opening here of Shaadi Abhi Baaki Hai. So ladies and gentlemen, we have here the opening of the Shaadi Abhi Baaki Hai. And now, here we have. We are doing this opening with a legendary hand. Ms. Sharmeen ji, please. If you are listening to my voice, please come here. Agar aap baat sun pa rahe hain, Sharmeen ji. From Z. And we are very thankful, and it's a special thanks for Z for giving such a beautiful platform to film.
और जो कास्ट है वो यही रुकेंगे बिकॉज यू नो वी हैव फोटोग्राफी सेशन आल्सो आफ्टर दिस. थ्री लाइफ्स टू लिव, शादी अभी बाकी है. मैजिक एंटरटेनमेंट पीवीटी लिमिटेड इन एसोसिएशन विद एपकॉन इंपैक्ट्स एलएलपी प्रेजेंट्स. शादी अभी बाकी है, मेरी भी बाकी है. थैंक यू. थैंक यू. बाबू सर इस फिल्म के बारे में कुछ बताइए, आपका किरदार किस तरह का है? देखिए मेरा किरदार जो है एक जुबानशी है, अपने बाप का है, बहुत अच्छा किरदार है. स्टेजेस में बनी है पिक्चर. इट इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, डिफरेंट कॉन्सेप्ट टोटली. अब कैसे बनाई, बड़े खूबसूरत तरीके से मैंने, बड़े पैशन से बनाई है, बड़ी मेहनत और बड़ी लगन के साथ मानसी ने बनाई है. माई कंग्रेचुलेशन टू हर एंड आई विश हर ऑल द बेस्ट. और आप लोगों की कोऑपरेशन चाहिए अभी इस स्टेज पे कि भाई ये इसको प्रमोट कीजिए ज़रा अच्छी तरह से, पॉजिटिव तरीके से. जो बाकी सब चीज़ें नेगेटिव तरीके से होती है, लेकिन यह फिल्म के बारे में उसकी मेहनत जो है बेकार है. शादी का जो इंस्टीट्यूशन आज कितना वैलिड है सर? शादी तो अल्टीमेटली इज दी थिंग, इट विल स्टे देयर फॉरएवर. हालांकि अगर चाहे आप शादी में मोहब्बत कहें या एडजस्टमेंट कहें या कुछ भी कहें, लेकिन इट द कॉन्सेप्ट इज गोइंग टू स्टे इन रियल लाइफ. सर बॉलीवुड में हम देखते हैं अक्सर शादियां बहुत सारे टूट जाते हैं, तो इसका कारण क्या होता है? इसका कारण तो मुझसे पूछना चाहिए जिनकी शादी टूट गई. मैं तो 40-45 साल हो गए मुझे शादी की. सर तो आपका सीक्रेट क्या है शादी बरकरार रखने का? यही है कि भाई यू हैव टू एडजस्ट योर सेल्फ विद योर स्पाउस, शी हैज टू एडजस्ट विद यू. That's how the things go, and after a certain time a friendship develops, a companionship develops, and you want to stay together because of that reason. Madam, aap kuch bataiye kaise pehlu rahe is film ki, kya idea hai? Manshi ji jab mujhe mili to unhone character sunaya, picture sunayi, maine kaha ye alag kisam ki picture hai, ek kalyani chahiye. To phir maine irada kiya is picture ko banane ka. तो इसीलिए मैंने हाँ कह. जैसा कि मानसी जी ने डायरेक्ट किया है, प्रोड्यूस किया है, इसमें एक्ट भी किया है, उसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे सर आप? भाई देखिए जो शी इज़ वेरी एम्बिशियस, वेरी एम्बिशियस, शी इज़ पुट इन ऑल हर एफर्ट्स एंड शी हैज़ ट्रेमेंडस कैपेसिटी टू कैमोलेट थिंग्स एंड मेक इट सक्सेसफुल. Successful film, complete the film, which is very difficult nowadays, as you already know. So this is my kudos to her. She's done a great job, and I really appreciate her hard work, her total dedication, devotion to the whole thing. And now you have to pick this picture up to very positive. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much, sir. इस फिल्म में प्रेम जी का हमें काफ़ी सपोर्ट मिला, एंड थैंक्स टू प्रेम जी, संजय मिश्रा जी वो भी हमारे मूवी में थे. तो काफ़ी अच्छा एक्टर्स का जब सपोर्ट मिलता है, सो एज अ डायरेक्टर आई कुड प्ले मोर, एंड इट वाज अ वेरी डिफरेंट सब्जेक्ट जो हमारे पिक्चर का आइडिया है. इसमें एक कहानी के अंदर तीन अलग एंडिंग है. तो बॉलीवुड में फर्स्ट टाइम एक ऐसा सब्जेक्ट आ रहा है जो बहुत ही यूनिक और डिफरेंट है, बट येट टिपिकल कमर्शियल बॉलीवुड फिल्म. सो सब्जेक्ट डिफरेंट था तो कन्विंस करने में मुझे थोड़ा सा टाइम लगा, बट लकली दे ऑल बिलीव्ड इन मी. एक्चुअली ये जो फिल्म है इट्स अबाउट द चॉइसेस दैट वी मेक. हमारी जो चॉइस होती है वही हमारा कल बनाता है. तो मूवी इज मोर अबाउट द चॉइस दैट वी मेक. और अगर हम ये चॉइस लेते तो ऐसा होता, ऐसा करते तो ऐसा होता, एंड ऐसा तो ऐसा. तो मूवी इज अबाउट डिफरेंट प्रोबेबिलिटीज ऑफ लाइफ. और अगर आपको लाइफ में तीन मौके मिले डिसीजन लेने के तो कैसा होगा? तो डिसीजन वन, डिसीजन टू, डिसीजन थ्री. तो ये बहुत ही डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म है जो एक शादी के ऊपर बेस्ड है, एक इवेंट के ऊपर बेस्ड है. तो पूरी मूवी कलरफुल है, हैप्पी है, ब्राइडल. प्रेम जी एक सवाल था आपके लिए. ये बूम उधर ले बाबू, ये थोड़ा बूम, ये बूम नीचे कर, बाबू बूम उधर ले. हाँ अरे एक सेकंड सेकंड सेकंड, क्या सवाल है? प्रेम जी आजकल शादियां बहुत एक्सपेंसिव हो गई है जीएसटी आने के बाद, तो इस पर क्या प्रतिक्रिया रहेगी आपकी?
अच्छी बात है, दहेज कम हो जाएगा और शादी जो है जल्दी हो जाएगी एकदम, किसी ने पसंद लड़का लड़की ने पसंद किया जाएगा तो हम शादी कर लेंगे, मंदिर में जाके शादियां कर और बहुत ही अच्छा डिफरेंट एक्सपीरियंस रहा, काफ़ी नई चीज़ें सीखी एंड ओवरऑल इट्स अ वेरी डिफरेंट फिल्म एंड आई होप दैट यू विल ऑल लव द फिल्म। या सो प्रेम जी के साथ में हमारे में प्रेम जी थे, संजय मिश्रा थे, देवर ऑल लाइक लेजेंडरी एक्टर्स एंड देवर वेरी वेल एक्सपीरियंस एंड विद देम द मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग इज अगर कोई एक सीन होता है देन दे टेक दैट सीन टू अनदर लेवल, जो आपने विजुलाइज किया होता दैट इज द केस विद गुड एक्टर्स इवन विद शरीन यू नो एंड शेक्सपियर, सो एज अ राइटर डायरेक्टर बट सोनिका एज वेल एंड ऑल द एक्टर्स ऑफ कोर्स, सो व्हाट हैपेंस विद देम दे टेक इट टू अनदर लेवल, सो दैट इज द ब्यूटी स्पेशली विद प्रेम जी। और हमारी मूवी में जो कैरेक्टर था वो एक डॉन फादर का था, सो बीइंग लाइक अ डॉन फादर उसके अंदर प्रेम जी के सिवाय उसके अंदर कोई और आई कुड नॉट इवन थिंक ऑफ, सो दे फिट इन टू दैट कैरेक्टर एंड दे हैव दैट पर्सोना टू मेक इट लार्जर देन लाइफ एंड दे एम्पलीफाई द कैरेक्टर इवन मोर। इस पिक्चर का हमने दिल्ली शूट किया, मनाली, श्रीनगर, वी शॉट लिटिल बिट इन पेरिस, सिंगापुर एज वेल एंड सो वी ब्यूटिफुली शॉट द फिल्म। इसके लिए मुझे काफ़ी होमवर्क करना पड़ा एंड लकली माई टीम वॉज वेरी सपोर्टिव, सो राइटिंग वॉज माई पैशन बिकॉज इट इज माई इंग्लिश ऑनर, सो दैट वॉज समथिंग विच आई हैव ऑलवेज बीन डूइंग, बट एंड एक्टिंग आई हैव डन लाइक सो मेनी साउथ फिल्म, हिंदी फिल्म, सो दैट वॉज ऑन ऑटो पायलट मोड, बट डायरेक्टिंग इज समथिंग विच आई वॉज डूइंग फॉर द फर्स्ट टाइम, सो उसमें काफ़ी मैं ग्रो करी लाइक यू नो बाय द फर्स्ट शेड्यूल एंड मैं लास्ट शेड्यूल देखूंगी तो आई वॉज अ टोटल डिफरेंट पर्सन बाय दैट टाइम। मेरे को बहुत अच्छा लगा बिकॉज मेकिंग ए फिल्म इज इन द एंड इट्स अ टीम वर्क, इट्स नॉट एन इंडिविजुअल, अगर मैं सोचूं कि मैं अकेले सब कुछ करूँगी इट कांट हैपन, सो यू नीड द राइट पीपल, यू नीड द टीम वर्क एंड यू वांट द टैलेंटेड टीम, यू नो इट्स जस्ट द टीम इटसेल्फ, आई मीन यू नीड द राइट टैलेंट एंड द राइट पर्सन, जो आपने कैरेक्टर सोचा है, जो आपको जिस तरह आवाज़ और जो फील और जो आपको इमोशन चाहिए उसके लिए यू वांट द राइट पर्सन, सो दैट इज द I think now for us nine emotions are there. नहीं द मूवी इज़ गॉट थ्री इमोशंस, द मूवी इज़ अबाउट थ्री लाइव्स, कि अगर लाइफ में अगर आपको तीन चांसेस मिले कोई काम करने के तो कैसा होगा, सो इस मूवी का यूनिक यूएसपी इज़ इट स्क्रीन प्ले, इसमें एक पिक्चर के अंदर तीन अलग अलग एंडिंग्स हैं, तो अगर आप ऐसा करते तो ऐसा होता, ऐसा सोचते तो ऐसा होता, सो दैट मेक्स दिस फिल्म वेरी डिफरेंट, कि जो भी इस मूवी को देखेगा दे हैव नेवर सीन ए फिल्म लाइक दिस बिफोर, है ना, इट्स अ वेरी डिफरेंट सिनेमा। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉज ब्लोन अवे बाय मानसी, मैंने बोला ये क्या चीज़ है, हर चीज में अपना हाथ, हर चीज में अपना दिमाग, आई वॉज लाइक ये लड़की मुझे जो कैरेक्टर देगी मैं तो कर ही लूंगी, बिकॉज शी हैड हर हैंड्स इन एवरीथिंग, कॉस्ट्यूम स्टाइलर से बात कर रही थी, वो लाइट मैन से बात कर रही थी, जब मुझे कैरेक्टर समझा रही थी तब वो हेयर ड्रेसर से बात कर रही थी, मेकअप आर्टिस्ट से बात कर रही थी, स्पॉट बॉय से बात कर रही थी और मुझे कैरेक्टर भी समझा रही थी, सो आई वॉज लाइक आई बिकेम हर फैन ऑन डे वन, आई सेड जैसी भी पिक्चर बनेगी इनके साथ मुझे काम करना ही है, सो इट वॉज फैंटास्टिक, इट जस्ट ब्लू माय माइंड। मेरा जो कैरेक्टर है आई एम प्लेइंग मानसीज बेस्ट फ्रेंड, मेरा एक NRI का कैरेक्टर है जो जब वो यू लुक लाइक तो जब वो प्रॉब्लम में फंस जाती है, जब फिल्म आप देखेंगे आपको पता चलेगा, तो शी कॉल्स मी आई एम देयर और हम दोनों बैठ के वो स्कीमिंग करते हैं, तो इस फिल्म में आपको वो जो लड़का लड़की कभी दोस्त नहीं हो सकते कहते हैं ना, इसमें आप देखेंगे लड़का लड़की दोस्त है और क्या स्कीमिंग करते हैं और सक्सेसफुल भी होते हैं, तो वो जो बॉन्डिंग है लाइक BFFs जो बोलते हैं आजकल, तो दैट यू गेट टू सी, वी आर लाइक चाइल्डहुड फ्रेंड्स, शी स्टेइंग इन इंडिया, आई एम स्टेइंग अब्रॉड, ये जो हमारा केमिस्ट्री है, प्लानिंग है, रात को सब हो रहा है, शी इज़ यू नो क्लाइमैक्स किस टाइम पर है, इट्स अमेजिंग, तो दैट्स माई कैरेक्टर, आई एम अ जंकी, आई एम लाइक अ ड्रगी इन द फिल्म, मैं थोड़ा नशे में होता हूँ, थोड़ा
बट रियल में नहीं है, सिर्फ एक्टिंग कर रहा था और माहौल बन गया था रियल. नाइस. एंड मेरा मुझे जब काम करने के लिए बोला गया था इस फिल्म में, तो मैं मानसी को पहले से तो जानती थी, लेकिन मुझे पता नहीं था कि ऑन सेट मुझे क्या करना है. जब मैं सेट पे गई तो फिर मुझे पता चला कि मैं कौन सा रोल प्ले कर रही हूँ. लेकिन हाँ, कहते हैं लोग ना कि खाने, जब आदमी खाना खाता है तो मुंह जल जाता है, लेकिन मेरा इस फिल्म में रोल ऐसा है एक्चुअली कि देखने वालों की आँख जल जाएंगे. सो आई एम अ हॉट गर्ल इन दिस मूवी, सो दैट्स इट. मुझे जो गाना मिला वो एक रोमांटिक सॉन्ग है, और सबसे बड़ी बात है मानसी को पता था, उसका ब्रीफ बहुत अच्छा था कि मुझे ये चाहिए. उसको पता था कि क्या क्या चाहिए उसको, तो डबिंग के टाइम पे इतना अच्छा उसका ब्रीफ था, तो हम लोगों को डबिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई और बहुत अच्छी तरीके से हम लोगों ने गाना गाया. और संजीव दर्शन का इतना बेहतरीन म्यूज़िक है, काफ़ी पहले से हम लोग जानते हैं कि संजीव दर्शन किस तरीके किस लेवल के म्यूज़िक डायरेक्टर हैं, तो इस फिल्म में भी उन्होंने काफ़ी अच्छा म्यूज़िक दिया. और सी आई लाइक टू से इट अगेन, क्या है वो लाइक टू थैंक मानसी इतने अच्छे गाने के लिए मुझे बुलाने के लिए. थैंक यू. हाय, मेरा नाम माधुरी पांडे है और मेरा इसमें एक बहुत ही खूबसूरत गाना है जीने मेरिए, जो मानसी को एक फोक सॉन्ग है उससे इंस्पायर्ड थी वो, और उसको हमने हिंदी में रिक्रिएट किया है और हमने अपना बेस्ट दिया है, जो फिल्म में भी बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड होता है. सो आई एम वेरी वेरी अटैच्ड टू दिस सॉन्ग एंड माई बेस्ट विशेज टू मानसी एंड द एंटायर टीम. थैंक यू. मेरा गला बहुत ख़राब है सीरियसली. इसमें देखिए, मैं अपनी तरफ से, मैं अनुराग शर्मा हूँ, और जहाँ तक कि म्यूज़िक के मूवी के म्यूज़िक का सवाल है, तो मानसी ने जिस तरह के सॉन्ग्स इसमें रखे हैं, उन सॉन्ग्स में आपको सभी खुशबू मिलेगी. अभी कृष्णा जी भी आपसे बात करेंगे जिसमें इनका एक सॉन्ग है. मैंने इस फिल्म में गज़ल गाई है, और जैसा कि मैं लाइन ज़रूर पढ़ता हूँ, मेरे से बहुत रिक्वेस्ट हो रही है ऑलरेडी वो सुनकर. तो ये फिल्म में बहुत अरसे बाद एक गज़ल आ रही है. एक वक्त था जब हम अर्थ मूवी आई थी, जगजीत जी की गज़लें आई थी, और एक बहुत अरसे के बाद फिर जगजीत जी ने एक और सरफरोश में गज़ल आई, लेकिन एक काफ़ी अरसे के बाद मानसी वॉज वेरी क्लियर दैट शी वॉन्टेड अ गज़ल इन दिस. और मैं आप बिलीव नहीं करेंगे कि उन्होंने, शी सच अ टफ टास्क मास्टर, वो जो सिचुएशन जैसी थी उसके हिसाब से उन्होंने मेरे से लिखवाया लिटरली, फिर मैंने कंपोज किया, फिर मैंने उसको गाया. तो अगर कहें तो दो लाइनें आपके लिए गा भी देता हूँ दोबारा, या शेर ही पढ़ देता हूँ कि वक्त इतना कभी खराब न हो हाथ में, वक्त इतना कभी खराब न हो हाथ में, जाम हो शराब न हो. तो ये गज़ल एक बहुत अरसे के बाद आ रही है मूवी में. मैं दुआ करता हूँ कि ये गज़ल भी मकबूल हो और ये इस फिल्म का पूरा म्यूज़िक मकबूल हो. इसमें जितने गाने हैं सब अलग अलग खुशबू के गाने हैं, तो बहुत मैं शुभकामनाएं देता हूँ मानसी को. कृष्णा, कुछ आप कहना चाहेंगे? संगीत बहुत अच्छा है. मेरा नाम कृष्णा ब्योरा है, और संजीव दर्शन जी के साथ गाने का जो एक अलग एक्सपीरियंस है वो, बिकॉज जैसे इन्होंने अभी गज़ल की बात की, तो मेरा भी एक तरह से सूफियाना गज़ल है, सो इट्स लाइक अ डिफरेंट जॉनरा ऑल टुगेदर. सूफियाना गज़ल कह सकते हैं, है ना, इसको कह सकते हैं. तो दो लाइनें आपके लिए पेश कर रहा हूँ. हुबे जा हुबे जा हुबे जा हुबे जा, तेरे इश्क ने गम से नवाजा है ये दर्द अभी तक ताज़ा है, तेरे इश्क ने गम से नवाजा है. हुबे जा